नमस्कार। मैं आपके बीच में अपनी कुछ कविताओं के साथ में उपस्थित हूँ। शुरुआत में मैं जो कविताएं पढ़ने जा रहा हूँ उनमें से 4 कविताएं रंगमंच को लेकर के लिखी गई हैं। मैं उन्हें पहले आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इसके बाद कुछ और कविताएं। तो पहली कविता है, मैं तुम सबसे बना हूँ थोड़ा थोड़ा। मुझे इस तरह मत देखो जैसे मैं तुमसे अलग कोई और हूँ। मुझे इस तरह से मत देखो जैसे मैं तुमसे अलग कोई और हूं। मुझे गौर से देखो, मेरे चेहरे की सारी रेखाएं तुम्हारी हैं। एक एक सिकुड़न, चमक और सांवलापन, ओंठ का तिल, चेचक के दाग सब तुम्हारे हैं। मैं आईना भर हूं जिसमें दिखता है तुम्हारी चमड़ी के नीचे छुपा हुआ रूप। मुझे गौर से देखो, मेरे चेहरे की सारी रेखाएं तुम्हारी हैं। एक एक सिकुड़न, चमक और सांवलापन, ओंठ का तिल, चेचक के दाग सब तुम्हारे हैं। मैं आईना भर हूं जिसमें दिखता है तुम्हारी चमड़ी के नीचे छुपा हुआ रूप। मेरी पलकों पर ठहरे हुए आंसू तुम्हारे हैं। यह रोशनी जो मुझ पर गिर रही है तुम्हारे ही भीतर से आई है। मैं एक बर्तन हूं जिसमें तुम भरे हुए हो ऊपर तक। मैं एक बर्तन हूं जिसमें तुम भरे हो ऊपर तक। मैं बर्तन में भरा हुआ जल हूं, रंग तुम हो, बदरंग तुम हो। मैं तुम सबसे बना हूं थोड़ा थोड़ा। मुझे पता है कि मेरी शक्ल तुमसे मिलती है। तुम्हारे रंग, तुम्हारी बू, तुम्हारे भाव, तुम्हारी चमक, तुम्हारी कालिक सब मुझ में हैं जस के तस। मैं तुम्हारी खुशियों पर खुश होता, तुम्हारी असफलताओं पर रोता, तुम्हारा हमजाद हूं। मैं तुम्हारी गति, रति और नियति हूं। खेलता हूं या खेल जितना तुम्हारे लिए उतना ही खुद के लिए। खेलता हूं जितना या खेल तुम्हारे लिए उतना ही खुद के लिए। बार बार बुलाऊंगा तुम्हें तुम्हारा ही आईना बनकर। आना आना, और अगर तुम्हें साफ साफ ना दिखे अपना चेहरा तो आईना या तोड़ देना। दूसरी कविता है, हर किसी के भीतर एक कालिदास है। जब तुम देखते हो मुझे मंच पर रोते हुए तो मैं रोता हूं कि कालिदास। जब तुम देखते हो मुझे मंच पर रोते हुए तो मैं रोता हूं कि कालिदास। कालिदास जब रो रहा होता है मैं क्या कर रहा होता हूं। मैं नहीं चाहता कि कभी तुम यह देख पाओ, कभी गलती से भी ना गिरे वहां रोशनी का कोई गोला। उस अंधेरे में बहुत कुछ है जो मेरे साथ खेलता है। अक्सर मैं भी खेलने लगता हूं उससे। जब तुम देख रहे होते हो मुझे मंच पर तो जान पाते हो क्या कभी कि मैं अंधेरे में खेल रहा हूं उससे या अंधेरा मुझसे। कि मैं अंधेरे से खेल रहा हूं कि अंधेरा मुझसे। आओ आओ, पहनो अपने हृदय में कालिदास का अकेलापन। पहनो एक पैर में सधी हुई चाल और दूसरे में कंपन। पहनो आंखों में यक्ष की आंख से गिरा हुआ आंसू। पहनो प्रेम और प्रसिद्धि के बीच का वह द्वंद्व। आओ पहनो अपने हृदय में कालिदास का अकेलापन। पहनो एक पैर में सधी हुई चाल और दूसरे में कंपन। पहनो आंखों में यक्ष की आंख से गिरा हुआ आंसू। पहनो प्रेम और प्रसिद्धि के बीच का वह द्वंद्व। पहनो और आओ और झांको मेरे भीतर के अंधेरे में। अंधेरा एक जादुई पर्दा है जिसके भीतर छुपे हैं अनंत रंग। आओ उन रंगों में खोजो अपना रंग। आओ और बिखेर दो इन रंगों को। अगली कविता है, अंधेरा। मैं ही हूं जो तुम्हारे भीतर की धक धक संपद लाऊंगा। मैं ही हूं जो तुम्हारे भीतर की धक धक संपद लाऊंगा। तुम्हारी कांपती हुई टांगें मैं ही सहलाऊंगा धीरे धीरे। डरो मत, कोई नहीं देख रहा है तुम्हें। डरो मत, कोई नहीं देख रहा है तुम्हें। मुझ पर भरोसा रखो, वे तुम्हें नहीं उस लिबास को देखने आए हैं जिसे तुमने पहना है इस नाटक के लिए। डरो मत ओ अभिनेता, डरो मत ओ अभिनेता। तुम्हें ख्याल रखना है कि कहां तुम्हें इन्हें सांस की तरह लेना है, कहां खुद के एकांत में देना है छोड़। इस खेल में हर पल मैं हूं तुम्हारे साथ। डरो मत ओ अभिनेता, तुम्हें ख्याल रखना है कि कहां तुम्हें इन्हें सांस की तरह लेना है, कहां खुद के एकांत में देना है छोड़। इस खेल में हर पल मैं हूं तुम्हारे साथ। जो अंधेरे में बैठे हैं वे भी तुम्हारे ही प्रतिरूप हैं। जो अंधेरे में बैठे हैं वे भी तुम्हारे ही प्रतिरूप हैं। मैं उन सबके भीतर अलग अलग रूपों में बैठा हूं, जिंदगी के रंगमंच पर उनका अभिनय देखता हुआ। बस इतना पर रखना ध्यान। तालियां, अगली कविता है। तुम्हारी तालियां हमारे सपनों में धूल भरी आंधी की तरह आती हैं। हमारे रास्ते खो जाते हैं, उन्हें फिर से ढूंढना पड़ता है अपनी उन्हीं मिचमिची आंखों से। तुम्हारी तालियां हमारे सपनों में धूल भरी आंधी की तरह आती हैं। हमारे रास्ते खो जाते हैं, उन्हें फिर से ढूंढना पड़ता है अपनी उन्हीं मिचमिची आंखों से।
इनाम की शक्ल में फरेब ही होता है अक्सर। इनाम की शक्ल में फरेब ही होता है अक्सर, जिसकी चमक में डूबते हैं सितारे, जितना चमकने की कोशिश करते हैं उतना ही मध्यम पड़ते हुए। कौन हो तुम, कौन हो तुम जो हमारे सन्नाटे में हथौड़े की तरह बजते हो। जब हम रोते हैं तो हमारे आंसू आंसू ही होते हैं, मोती नहीं होते। कौन हो तुम जो हमारे सन्नाटे में हथौड़े की तरह बजते हो। जब हम रोते हैं तो हमारे आंसू आंसू ही होते हैं, मोती नहीं होते। हम तुम्हारी दोस्ती के तलबगार हैं, हम तुम्हारी दोस्ती के तलबगार हैं। तुम्हारे बगैर नहीं हो सकता कोई खेल, पर इसका मतलब यह भी नहीं कि तुम अपनी तालियों से हमें पीटो। और इसके बाद कुछ छोटी छोटी प्रेम कविताएं हैं। तो अगली कविता का शीर्षक है प्यार करता हुआ कोई एक पूरी पृथ्वी होता है। भीतर ही भीतर जलती रहती है आग, भीतर ही भीतर जलती रहती है आग, जिसे भीतर का ही पानी धधकाता रहता है पल पल। हवाएं चलती हैं तूफान से भी तेज, जिन्हें भीतर का ही पहाड़ रोकता है। भीतर ही भीतर जलती रहती है आग, जिसे भीतर का ही पानी धधकाता रहता है पल पल। हवाएं चलती हैं तूफान से भी तेज, जिन्हें भीतर का ही पहाड़ रोकता है। कहीं बह रही होती हैं गर्म धाराएं, उसी पल एक हिस्सा बदल रहा होता है बर्फ में। कहीं तैर रही होती है रोशनी, कहीं घिर रहा होता है अंधेरा घुप। भीतर बसते हैं अच्छे बुरे लोग, उनके भीतर बसती है अलग अलग दुनिया। भीतर बसते हैं अच्छे बुरे लोग, उनके भीतर बसती हैं अलग अलग दुनिया। प्यार करता हुआ कोई एक पूरी पृथ्वी होता है, घूमती हुई पृथ्वी के ऊपर सब कुछ चल रहा होता है जस का तस। अगली कविता है प्यार में रुलाई। प्यार में जब रुलाई आती है तो यूं ही अचानक नहीं आती, उसके पहले संकेतों की लंबी श्रृंखला होती है। प्यार में जब रुलाई आती है तो यूं ही अचानक नहीं आती, उसके पहले संकेतों की एक लंबी श्रृंखला होती है। रुलाई के पहले एक आदिम डर आता है, रुलाई के पहले एक आशंका आती है, प्रिय की अच्छी बुरी स्मृतियों से जुड़ती हुई। रुलाई से पहले दिखाई पड़ता है अपना एकाकी तन, और दूर दूर तक कोई नहीं दिखाई पड़ता। रुलाई के पहले याद आते हैं अच्छे बुरे संयोग, रुलाई के पहले याद आते हैं अच्छे बुरे लोग, जिन्होंने प्यार की राह में कांटे बिछाए या फूल। रुलाई के पहले आंखों में भर जाती है धूल। या फिर ये भी हो सकता है कि तन को छुए सूरज की कोई गर्म किरण और रुलाई आ जाए। तन को भिगोए बारिश की रिमझिम फुहार और रुलाई आ जाए। रुलाई आने के पहले कानों में नहीं बजता कोई करुण संगीत, रुलाई आने के पहले कानों में नहीं बजता करुण संगीत। रुलाई आने के पहले जगह बेजगह भी नहीं देखती। रुलाई तब भी आ सकती है जब ट्रेन में बैठा हो कोई, ट्रेन भागी चली जा रही हो, धड़ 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 दिख रहे हों खेत मैदान पेड़ चिड़िया और तालाब, उन सब के बीच में दिख रहे हों लोग, और अचानक बगल की पटरी पर गुजरे धड़धड़ाती हुई कोई रेल, और अचानक बगल की पटरी पर गुजरे कोई धड़धड़ाती हुई कोई रेल, गुम हो जाए पल भर के लिए सारे दृश्य और रुलाई आ जाए। लगी हुई एक अबूझ अछोर प्यास, दरिया मना कर दे देने से अपना पानी। एक खारा समंदर उगाए हलक में बहे आंखों से हो करके। लगी हो एक अबूझ अछोर प्यास, दरिया मना कर दे पीने देने से अपना पानी। एक खारा समंदर उगाए हलक में बहे आंखों से हो करके। ऑटो में बैठकर चले जा रहे हो सिर झुकाए, ऑटो में बैठकर चले जा रहे हो सिर झुकाए। बगल से सटकर गुजरे एक नया नया प्रेमी जोड़ा। बेशक वे सीख ही रहे हो प्रेम करना, बेशक वे सीख ही रहे हो प्रेम करना। उन्हें देखे आंख और आंखों से बह निकले पानी। प्यार में जब रुलाई आनी होती है तो आ ही जाती है, और रुलाई के इतने कारण एक साथ होते हैं कि कोई एक कारण नहीं होता। प्यार में रुलाई को आना होता है तो आ ही जाती है रुलाई। अगली कविता है देर तक मुस्कुराता हुआ चुप रहा। मैं बैठा किसी से बात कर रहा था, मैं बैठा किसी से बात कर रहा था। उन्हें हर बात दोहरानी पड़ रही थी, फिर भी नहीं मिल रहा था सही जवाब। थोड़ी देर में पूछ ही लिया, क्या हुआ मित्र, कुछ परेशान से हो, कहीं खोए हो, क्या बात है। मैं उस समय तुम में खोया था और जल रहा था, मैं उस समय तुम में खोया था और जल रहा था। मैं चिल्ला चिल्ला कर रोने को था जब पानी आया। भीतर ही भीतर दाब रहा था रुलाई। 2 पीस बर्फी चाय और नमकीन ने मेरी मदद की।
मेरी आंखों में दुनिया भर के दुश्मन दृश्य तैर रहे थे जब मैं कर रहा था कविता कहानी पर बात। यही दुनिया है और यही इस दुनिया का जीवन। यही दुनिया है और यही इस दुनिया का जीवन। रोता हूं तो आंसुओं से तार जोड़ता है कोई और। कितने वाकये हैं मेरे जीवन के जुड़ते हैं तुमसे, उन्हें कई बार मैं ही जोड़ देता हूं किसी और के साथ। कितने वाकये हैं मेरे जीवन के जो जुड़ते हैं तुमसे, उन्हें कई बार मैं ही जोड़ देता हूं किसी और के साथ। बाहर निकला हवा थी जिसमें तेरी महक थी भरी। बाहर निकला हवा थी जिसमें तेरी महक थी भरी। मैं सिहर कर कपकपाया तो साथ चल रहे दोस्त ने थामा। क्या हुआ पूछा, क्या हुआ पूछा। मैंने कहा हवा बहुत सुंदर बह रही है और उसमें हिल रहे हैं अमलतास के फूल। मेरे भीतर भी कुछ हिल सा गया था। हवा बहुत सुंदर बह रही है और उसमें हिल रहे हैं अमलतास के फूल। मेरे भीतर भी कुछ हिल सा गया था। मेरे दोस्त ने अजीब नजरों से देखा मुझे और मुस्कुराया। मैंने भी उसकी नकल की और देर तक मुस्कुराता हुआ चुप रहा। अगली कविता है, मैं हमेशा तुम्हें ढूंढता हूं। मैं हमेशा तुम्हें ढूंढता हूं जैसे एक हाथ दूसरे हाथ को ढूंढता है। मैं हमेशा तुम्हें ढूंढता हूं जैसे एक हाथ दूसरे हाथ को ढूंढता है। तुम्हारे बिना यह जिंदगी वैसे ही है जैसे एक हाथ से ही करने हो सारे काम। एक ही आंख से देखनी हो दुनिया, एक ही पैर से घिसटा जाए इधर उधर बेमतलब दूसरे पैरों की जगह झूठ मूठ की बैसाखी लगाए हुए। जैसे एक ही फेफड़े से ली जाए सांस और डरते रहा जाए कि एक ही फेफड़ा है न जाने कब छोड़ दे साथ। तुम्हारे बिना यह जिंदगी वैसी ही है जैसे एक हाथ से ही करने हो सारे काम। एक ही आंख से देखनी हो दुनिया, एक ही पैर से घिसटा जाए इधर उधर बेमतलब दूसरे पैरों की जगह झूठ मूठ की बैसाखी लगाए हुए। जैसे एक ही फेफड़े से ली जाए सांस और डरते रहा जाए एक ही फेफड़ा है न जाने कब छोड़ दे साथ। जैसे एक बहरा कोलाहल हो जिसमें फंसी हो जिंदगी। खूब प्यास लगी हो और पानी मिले खौलता हुआ। पीने पर पड़ जाए हलक में फफोले निकल जाए जान। जैसे बादल घिरे और गरजे तो डर लगे कपकपी हो। बारिश हो तो पानी की बजाय बरसाए कंकड़ पत्थर। जैसे एक बहरा कोलाहल हो जिसमें फंसी हो जिंदगी। जैसे खूब प्यास लगी हो और पानी मिले खौलता हुआ। पीने पर पड़ जाए हलक में फफोले निकल जाए जान। जैसे बादल घिरे और गरजे तो डर लगे कपकपी हो। बारिश हो तो पानी की बजाय बरसाए कंकड़ पत्थर। मैं हमेशा तुम्हें ढूंढता हूं जैसे लिखने के लिए स्याही ढूंढती है निब। जैसे जलने के लिए आग ढूंढती है ऑक्सीजन। और अब दो बहुत छोटी छोटी कविताएं। पहली कविता है इसमें से, तुझे देखना। एक पूरे दिन के बाद तुझे देखना, एक पूरे दिन के बाद अपने आप को देखना है। एक पूरे दिन के बाद तुझे देखना, एक पूरे दिन के बाद अपने आप को देखना है। तेरे भीतर की चमक जिसका दीवाना हूं मैं। तेरी आवाज जो मेरे ही गले से निकलती है जैसे अक्सर मेरी ही खिलाफ जाती हुई। एक पूरे दिन के बाद तुझे देखना, एक पूरे दिन के बाद अपने आप को देखना है। तेरे भीतर की चमक जिसका दीवाना हूं मैं। तेरी आवाज जो मेरे ही गले से निकलती है जैसे अक्सर मेरे ही खिलाफ जाती हुई। तुझे देखता हूं और देख कर गुम रहता हूं। नहीं देखता हूं तो बिना देखे गुम रहता हूं। और आखिरी कविता है, एक दिन खो जाऊंगा तुम में कहीं। तुम्हारी आंखें महासागर हैं। मैं पीड़ा का एक घनीभूत बिंदु भर हूं जिसका अक्स कभी कभार तुम्हारी आंखों में पड़ता है। तुम्हारी आंखें महासागर हैं। मैं पीड़ा का एक घनीभूत बिंदु भर हूं जिसका अक्स कभी कभार तुम्हारी आंखों में पड़ता है। जो न पड़े तब भी कोई बात नहीं, तब भी तुम्हारी आंखें महासागर। मैं पीड़ा का एक घनीभूत बिंदु भर। और घनीभूत होता हुआ एक दिन खो जाऊंगा तुम में कहीं। और घनीभूत होता हुआ एक दिन खो जाऊंगा तुम में कहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका कि आपने मेरी कविताएं सुनी। धन्यवाद।